الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ठीक है الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وبلغ لي صلواتك أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الأمين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فعلموهم بإذن الله بابا ذكرًا صلوات سب سے پہلے دعا کروں خداوند مجلس دعوت بارگاہ میں منظور و مقبول فرما حاضرین مومنین و مومنات کے لیے مقاصد پر فرما تمام شیعان جہان کو آپس میں اتفاق سے رہنے کی توفیق عنایت فرما میرے اللہ ہمارے مرحومین کے درجات بلند فرما بالخصوص امیر العلماء علامہ امیر محمد ہاشمی توسی فاتح چوٹی کے درجات بلند فرما میرے اللہ اس رضا خانے کو امام زمانہ کے ظہور تک آباد و قائم فرما میرے اللہ ہماری دعائیں مستجاب فرما ہمارے مولا امام زمانہ کا جلد ظہور فرما مل کے باواز بلند صلوات توجہ ہے اگر آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں مزاج آپ کے آمادہ ہیں اور میرا دعویٰ نہیں ہے میرا وعدہ ہے ولائے علی ابن ابی طالب کے نشے ضرور آئیں گے گھبراہٹ تو تاری نہیں ہو رہے ہیں بغیر تمہید کے میں عرض کر رہا ہوں انشاءاللہ جو نہیں ہے وہ پچھتائے گا کہ ہم نے کتنے جواہرات اپنی جھولی سے گوا دیے ہیں میرا یہی اگر آپ چاہیں تو میں وہ خطبہ بھی پڑھ سکتا ہوں ورنہ میں دیکھتا ہوں بغیر تمہید کے ملک حجاز ہے سرزمین مکہ ہے حج کا موسم ہے حج انجام دینے کے بعد چشم خلائق نے ایک منظر دیکھا ہے کعبے کے دائیں طرف بھی کچھ خیام ہیں کعبے کے بائیں طرف بھی کچھ خیام ہیں وہ کس کے خیام ہیں خیام ہیں علی کی جوڑی کے دائیں طرف مولا حسن مجتبیٰ کے خیام بائیں طرف سلطان کربلا کے خیام ایک سائل آیا ہے جس کا حلیہ عرب و مالا تھا چہرہ نورانی تھا براق سفید لباس تھا اس نے جناب حسن مجتبیٰ کے خیمہ دار کے دروازے پہ کھڑے ہو کے چند سوال کیے ہیں ہاں سترہیں چودہ ہیں سوال اٹھائیس ہیں اگر جاگ رہے ہو تو میں بتاؤں اس نے کیا کہا ہے اور پھر بتاؤں گا وہ سائل تھا کون ٹھیک ہے اور میں دیکھ رہا ہوں یہ مجلس تو میں نے سنی ہے آپ کی تعداد زیادہ ہے نعرے میں آپ شریک نہیں ہو رہے اگر آپ چاہیں ہماری آپ بات سن لیں مہربانی یہ جوان نعرہ لگا رہے تھے پہلے آپ بات سنیں کہ نعرے کی عظمت کتنی ہے ہم جو ناز کرتے ہیں نخرہ کرتے ہیں یا علی کہنے میں شریک نہیں ہوتے میں بتاؤں یہ ہماری روح کی غذا ہے بلکہ کائنات عالم کی ہر زندہ شے کی زندگی ہے علی کا نام ایسے نہیں میرے چھٹے امام کا فرمان ہے میں علموں میں ہاتھ ڈال کے کہہ رہا ہوں میرے مولا مچل جاتے تھے مسکراتے تھے جب بھی میرے مولا امین کا نام آتا تھا لوگوں نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے آپ کیوں زیادہ خوش ہوتے ہیں تو مولا نے فرمایا تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یا علی کہنے کی عظمت کتنی ہے
और ना तुम दुनियावी काम काज छोड़ के अली अली करना शुरू कर देते। लोगों ने पूछा उसकी वजह क्या है, मेरे मासूम इमाम ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदी, मुझे कसम है ज़ात किब्रिया सिफात की जिसके कब्जा इक्तदार में मेरी जिंदगी है, लम्मा यकूलु रजुलु मिनकुम या अली यतहारबुल मलाइका दायशुमा फाओ, फरमाया जब भी तुम या अली कहते हो मलाइका दौड़ना शुरू कर देते हैं। मिकाईल कहता है पहले इसका मैं मुंह चूमूंगा, जिब्रील कहता है परे हट पहले मैं चूमूंगा। समझ आ रही है बात की भाई, असाबुल यमीन हो दाएं हाथ वाले, लापरवाही ना हो। आज दुनिया को पता चले अली वाले अली अली सुन भी रहे हैं, अली अली कर भी रहे हैं, बात जहन से निकल तो नहीं गई है। सरजमीन हिजाज, शहर मक्का, मैदान अरफात या मैदान मीना समझ लो, इधर खैमे मेरे मौला हसन मुज्तबा के, इधर सुल्तान करबला के, एक बंदा आया। मैं अभी दो तीन सवाल आपके सामने पढ़ता हूँ, मैं देखता हूँ आपकी तवज्जो कितनी है, वरना मैं तो देख के चावल आपको चखा दूंगा, बाकी खाना ना खाना आपकी मर्जी है। वो साहिल आके पूछता है अय्युकुम बहरुन निदा, अय्युकुम हुज्जतुल्लाह अलल वरा, अय्युकुम तोहफतु मलीकिल अर्श इला मुहम्मदन अल मुस्तफा, أيكم القائم مقام علي المرتضى، أيكم المخرج النياك من صخرة السماء، أيكم شجاع المعترض فضله في هلوك الأضياء، أيكم بحر النداء. سمجھ آ رہی ہے بات کی، توجہ فرمائی آپ نے، أيكم من خلى خلفه سيد الشهداء من الأرض إلى السماء، أيكم من بارا جسد ابی تراب فی تراب، ایکم مغیر الدین تشان الکذاب، ایکم فخر البیت والحرم، ایکم الامام وابن الامام، ایکم من حار صحابہ جبرائیل، ایکم لجة الکوثر والسلسبیل، ایوکم ولی الزمن، ایوکم مولا الحسن نعرہ حیدری۔ اگر آپ کا دل ہو تو میں ترجمہ کرتا ہوں، ہاں ورنہ زبردستی۔ یا علی یا علی یا علی، قرآن نہیں، آپ طالب تو بنے نا ترجمے والے، آپ ترجمے کے شوقین بنے تو ترجمہ ہوگا انشاءاللہ۔ اس لیے تو میں نے کہا تھا ولایت علی ابن ابی طالب کے نشے آئیں گے۔ اللہ قرآن پاک میں کہہ رہا ہے ایک نبی سے اس کی امت نے پانی طلب کیا، وحزستس کا موسیٰ نے قوم میں، وہ وقت یاد کرو جب جناب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی طلب کیا، فَقُلْ نَظْرِمْ بِعَسَاقَ الْحَجَرَ فَنْ خَجَرَتْ مِنْ حُسَنَتَ عَشَرَ عَيْنًا۔ اللہ کہہ رہا ہے تو ہم نے پانی نہیں دیا، ہم نے کہا اپنا عصا پتھر پہ مارو، فَنْ خَجَرَتْ مِنْ حُسَنَتَ عَشَرَ عَيْنًا، جو بارہ کو مانتا ہے اس سے کہنے لگا ہوں۔ اللہ نے کہا اپنا عصا پتھر پہ مار، میں اللہ بارہ کے صدقے میں بارہ پانی کے چشمے جاری کر دوں گا۔ ہاں پانی کے بارہ چشمے جاری کر دوں گا، یہ بارہ کا صدقہ تھا۔ تو پھر اللہ نے تو بتا دیا ہے جب موسیٰ کی امت کو روٹی پانی چودہ اور بارہ کے بغیر نہیں ملتا، محمد کی امت کو کیسے مل سکتا ہے؟ جو محمد مصطفیٰ کی امت ہے ان کو کھانا پینا ان کے صدقے میں ملتا ہے، اور جو محمد مصطفیٰ کی امت ہے اس کو بغیر ان بارہ چودہ کے کس طرح کچھ مل سکتا ہے؟ اس نبی نے پانی طلب کیا، اللہ نے آگے پانی نہیں دیا، اللہ نے پانی نہیں دیا، یہ بات ذہن میں رکھو، کہا اپنا عصا زمین پہ مارو، اس پتھر پہ مارو، اس سے میں چشمے جاری کروں گا، ان کی تعداد بارہ ہوگی۔ معلوم یہ ہوتا ہے جب بھی اللہ سے کچھ مانگا جائے براہ راست مدد نہیں
करता सबब भेज देता है। सबब याली याली। मैंने आपको कितनी बड़ी नारे वाली हदीस सुनाई है, उसके बावजूद भी आप नारे में शरीक नहीं हो रहे। अब ये बात जहन में रहे, ये कुरान कह रहा है, नबी ने पानी तलब किया, हमने जवाब में ये कहा अपना आशा जमीन पे मारो, इस पत्थर पे मारो, ताकि 12 चश्मे जारी हो जाएं। 12 चश्मे जारी हो गए, 12 के सदके में 12 चश्मे जारी हो गए। और मैं अपने मौला की तारीफ किस तरह कर सकता हूँ। मदीने के लोग आए मौला हसन मुजतबा की खिदमत आली में। आज जो बंदा इल्म सुनता है मेरी उससे बात है, क्योंकि सब्जी वाली दुकान पे सब्जी मिलती है, दवाई नहीं मिलती। हाँ, जिसने अहले बैत इत्तेहाद के फजाइल और हकीकी फजाइल सुनने हैं, मैं उससे कहने लगा। चंद बंदे आए मौला हसन मुजतबा की खिदमत आलिया में, मौला बारिश नहीं हो रही, कहत साली है। मौला ने फरमाया फिर नमाज इस्तिस्का पढ़ लो। कहते हैं मौला पढ़ पढ़ के थक गए हैं। मौला ने फरमाया जब नमाज इस्तिस्का पढ़ पढ़ के थक गए हो तो मेरे पास क्यों आए हो। कहते हैं जहां पर कोई तदबीर काम ना आए वहां पर आले मोहम्मद का करम काम आता है। याली याली। मिलके मिलके जिगर ठार नारा हैदरी हैदरी। हाँ, लोग कह रहे हैं हमें यकीन है जब कोई तदबीर काम ना आए आले मोहम्मद का करम काम आता है। आपको करीम समझ के आए हैं, और इस सरदार का लकब भी है करीम अहले बैत। मेरे मौला हसन मुजतबा का लकब है करीम अहले बैत। मौला ने फरमाया अगर मुझे इतना करीम समझा है तो फिर मैं तुम्हें अख्तियार देता हूँ। कौन सा अख्तियार? अतुरीदून अल मतरा अमिल बर्रा अमिल लोलो। कायनात में किसके पास है ये अख्तियार? बंदे आए हैं मौला कहत साली है, बारिश हो जाए। मौला ने फरमाया नमाज इस्तिस्का पढ़ लेते। कहते हैं पढ़ पढ़ के थक गए हैं, नहीं हुई बारिश। फरमाया मेरे पास क्यों आए हो? कहते हैं कि जहां पर और कोई तदबीर काम ना आए आले मोहम्मद का करम काम आता है। मौला ने फरमाया फिर इतना करीम मुझे समझ के आए हो, अख्तियार दे रहा हूँ। और तुरीदून अल मतरा अमिल बर्दा अमिल लोलो। और मदीने वालों मुझे बताओ आसमान से पानी की बारिश हो, बर्फबारी हो, या जवाहरात की बारिश हो, अल्लाह मठा मठा मता कोई सुन रहा हो आली। मौला ने कितना मौजूदा दिखाया है। मौला फरमाते हैं मौला फरमाते हैं क्या कर रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं बुजुर्ग आप? आवाज नहीं आ रही भाई। मैंने आपसे कहा जरा इसकी बेस कम करें। याली भाई सेट करो। मैं तो मौलवी बंदा हूँ, गुजार जाऊंगा तो जाकिरीन के लिए मसला होगा और मोमिनीन को समझ नहीं आ रही। मैं फिर कह रहा हूँ, इसका तर्जमा फिर करता हूँ। मेरे मौला ने फरमाया अगर मुझे करीम समझाए तो मैं अख्तियार देता हूँ, बारिश पानी की हो जैसे आप देखते हैं ये कतरे बरसें, या बर्फबारी हो, या जवाहरात बरसा दूँ, जवाहरात मोतियों की बारिश हो। आप तअज्जुब कर रहे हैं, आपने वो बड़ा मशहूर वाक्या नहीं सुना मौला का? एक गुस्ताख आया, उसने मौला के सामने आके गुस्ताखियाँ शुरू कर दी। मौला अपने घोड़े से उतरे, उसे कहा ऐ अब्द खुदा अगर तू गरीब है तो मैं तुझे माल और दौलत अदा करूँ, अगर तेरे पास सवारी नहीं है तो अपना घोड़ा दूँ, अगर तू मुसाफिर है तेरे पास रिहाइश की कोई जगह नहीं है अपने मेहमान खाने में ले चलूँ। जैसे आप मुझे हैरत से देख रहे हो, वो भी यूं करके देख रहा था। ये हैरत का आलम। मौला ने फरमाया हैरत से क्या देख रहे हो? कहता है हैरत इस बात पे आ रही है जो इतना करीम है भौंकने वाले को इतना देता है, अल्लाह जाने हुबदार को कितना देता होगा। या इली। समझ आ रही है बात भी? तो मेरे मौला ने पूछा बारिश किस चीज की हो मेरे बुजुर्गवार? अब पानी की बारिश हो
बर्फ की बारिश हो या जवाहरात की। बंदे बड़े समझदार थे, उन्होंने कहा मौला मौजदा दिखाना है तो फिर तीनों बारिशें हो, ठीक है, तीनों बारिशें, पहले बारिश बरसाई, फिर बर्फबारी बरसाई, उसके बाद जवाहरात की बारिश बरसाई। तो ये जो अमीर लोग हैं, जो बड़े बड़े लोग कहते हैं कि हम अमीर हैं, ये सारे आले मोहम्मद के दरवाजे के गदागर हैं। इनके अलावा और जाति कुछ भी नहीं है इनके पास। आओ मैं बताऊं मेरे मौला की शान क्या है। ये मौला हसन मुजतबा जो जवाहरात की बारिश बरसाते हैं, और आप क्यों ताज्जुब कर रहे हो, आखिरी बंदे तक सर उठा के सीना फैला के बात किया करो मौला कायनात की। एक ऐसा पत्थर है दुनिया में जिसकी कोई कान ही नहीं है, मौल साहब किबला हैं अल्लामा साहब, एक ऐसा पत्थर है जिसकी पूरी दुनिया में कोई कान नहीं है, और उसका नाम क्या है, दुर्रे नजफ। मेरे बुजुर्गवार ने भी फरमा दिया है उसका नाम है दुर्रे नजफ। उसकी जमाने में कान नहीं है तो फिर वो पत्थर कैसे बनता है, जो नजफ अशरफ में बारिश होती है अली उसको दुर्रे नजफ बना देते हैं। जो भी बारिश होती है नजफ, मिलके मिलके नारा हैदरी, नारा जब लगता है तो सारे शरीक हो जाया करो, इसमें आपका फायदा होता है और आखरत में तो अली अली करना ही पड़ेगा। हाँ, वहाँ पे तो फकत बात ही अली की होनी है। दलील दे दूँ, आप ये ना कहो कि ऐसे मैं कह के जा रहा हूँ। शजरे तूबा का नाम सुना हुआ है, वो तना मौला कायनात के घर है और उसकी शाखें जन्नती के हर घर में होगी, उसका साया जन्नती के हर घर में होगा। एक बंदे ने आके रसूल पाक की खिदमत आलिया में अर्ज किया, मौला हमने ये सुना है कि इतना बड़ा दरख्त है, तना अली बादशाह के घर में है, शाखें हर जन्नती के घर में होगी, इसकी वजह क्या है। मेरे मौला रसूल पाक ने मुस्करा के जवाब दिया, ले अन्ना जिल्लु तूबा मजालिसो शियात अली इब्ने अबी तालिब। अल्लाह ने इस शजर को इतना अजीम इसलिए बनाया है ताकि इसके साय में बैठकर अली वाले अली अली करते रहें। मतलब ये है कि आपको अली अली करना पड़ेगा। अल्लाह ने आखरत में ड्यूटी भी यही लगानी है, अली अली करो। और मेरे मौला मीर का नाम क्या तासीर है सरकार के पाक नाम की। पुलिसी रात जब लगेगी, जानते हो पुलिसी रात, दोजख और जन्नत के ऊपर एक पुल है और बाल से ज़्यादा बारीक है, तलवार से ज़्यादा तेज है। कई बंदे गिर गिर के गिरेंगे जहन्नम में, इसी पुल से इसको काट लेगी, जहन्नम में डाल देगी। अली वाले गुजर जाएंगे जैसे आसमानी बिजली चमक कर गुजरती है, अला वमन अहब्बा अलियन फकद मर्रा अला सिरात कलबर्क अलखातिब। जो अली वाला है वो इस तरह जल्दी से गुजर जाएगा जिस तरह आसमान पे चमकने वाली बिजली चमकती है और गुजर जाती है। और बाद अली मौला के हुबदार रुक जाएंगे कि देखें नीचे क्या हो रहा है। जहन्नम पुकार के कहेगी, जो बंदा अभी भी अली अली नहीं कर रहा उससे कहने लगा हूँ। जब अली वाला रुकेगा और नीचे देख के कहेगा या अली, उस वक्त आतिश से आवाज आएगी, जो दिया मोमिन कद इत्तफात अल्लाह भी, ऐ अली वाला गुजर जा, तूने या अली कह के मेरे शोले भी बुझा दिए हैं। हाँ, शायल बिस्मिल्लाह हुजूर, शायल फरमा रहा है, अय्युकुम बहरुन निदा, तुम में वो कौन है जो सखावतों का समंदर है। बात भूली तो नहीं है, मैंने आपसे कहा है कि विला अली अपने अबी तालिब के नशे आ जाएंगे, अगर थकावट ने आपको नहीं छुआ बल्कि आपकी थकावट भी उतर जाएगी। उसने कहा तुम में कौन है जो सखावतों का समंदर है। मुझे फारसी के शायर का एक शेर याद आ गया है, मैं कुछ भी ना पढूं, इस शेर का हक भी आप अदा नहीं कर सकते, कल तक भी अगर आप वाह वाह करते रहें, अली अली करते रहें। क्योंकि बात तो मेरी नहीं है, मैंने कहा है फारसी के शायर का एक शेर मुझे याद आ गया है। हाँ, इस शायर ने आके कहा कौन है सखावतों का समंदर। तो अब देखो मेरे मौला हसन मुजतबा कितने सखी हैं। वो कहता है, नियाज हुसैन भाई जान तवज्जो, वो कहता है गर एक बुखारे बहरे कफत दर हवा रवत, गर एक बुखारे बहरे कफत दर हवा रवत,
हफ्ता रोज हश्र याद आए जर्री जनत साहब औली वालों सुनो, शायर कहता है मेरे मौला हसन मुजतबा तू इतना सखी है, तेरे सखावतों के समंदर का एक बुखार बन के अगर आसमान तक चला जाए तो फिर कयामत तक आसमान से सोने की बारिश हुआ करेगी। कयामत तक तरजोदरे हश्र याले जर्री जनब सहाद, वो कहते हैं कयामत तक फिर पानी की बारिश ही नहीं होगी, सोने की बारिश होगी। मौला की सखावत इतनी है। साहिल ने फिर पूछा अय्युकुम हुज्जतुल्लाह अलल वरा, तुम में कौन है जो कायनात पर अल्लाह की हुज्जत है? जानते हो हुज्जत क्या है? हमने तो इस लफ्ज को बड़ा आसान बना लिया है, ये हमारे लिए भी इस्तेमाल होना शुरू हो गया है, लेकिन आपने देखना है हुज्जत किसे कहते हैं। उसूल काफी में मासूम का फरमान है अल हुज्जत कबल अल खल्क मा अल खल्क व बाद अल खल्क। मासूम फरमाते हैं मखलूक ना हो जो हो वो हुज्जत होती है, मखलूक के साथ जो हो वो भी हुज्जत होती है, जब मखलूक खत्म हो जाए जो बाकी रह जाए वो भी अल्लाह की हुज्जत होती है। तो इसलिए फरमा रहे हैं तुम में कौन है जो अल्लाह की हुज्जत है और पूरी कायनात पे चंद बंदों पे नहीं है। और उसके बाद फरमाते तोहफा, जानते हो तोहफा, ज़ियारात पे जाते हो हुक्म है और मोमिनीन एक दूसरे को तोहफा दिया करो, इससे मोहब्बत ज्यादा होती है। तो अब साहिल ने पूछा वो कहता अय्युकुम तोहफतु मलीक अल अर्श इला मोहम्मद अल मुस्तफा, वो फरमाता है अल्लाह का वो तोहफा जो उसने मोहम्मद को दिया है वो कहाँ बैठा है। मेरे मौला हसन मुजतबा की शान बयान हो रही है। और मैंने पहले कहा है आप लापरवाही करें, थकावट है आपको या लंगर का वक्त है या जो भी है, लेकिन मैं अपना हक अदा कर रहा हूँ, मुझे कोई परवाह नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाते हैं तुम में कौन है वो जो अल्लाह का मोहम्मद मुस्तफ़ा की तरफ तोहफा है। हर बंदा अपनी इस्तताअत के मुताबिक तोहफा देता है और अल्लाह की ताकत महदूद नहीं है, ला महदूद है, उसने तोहफा भी ला महदूद दिया है। ये हसन मुजतबा अल्लाह का तोहफा है मोहम्मद मुस्तफ़ा को। और उसके बाद फरमाते हैं अय्युकुम कायमुल मकाम मकाम अलीनिल मुर्तजा, तुम्हें वो कौन है जो मोहम्मद मुस्तफ़ा का जानशीन है। अली मौला का जानशीन बनना कोई मामूली बात नहीं है नियाज़ हुसैन तवज्जो। हाँ दो बातें ये बेशक यही सुन लो, इसकी तशरीह में दो चार मिनट गुजर जाएंगे और मेरी नौकरी पूरी हो जाएगी। आखिरी बंदे तक लापरवाही न करना। फरमाते अय्युकुम वारा जसादा अभी तुराब फिर तुराब, वो तुम में कौन है जिसने अली मौला को अबू तुराब को तुराब के सपुर्द किया, जिसने अबू तुराब को तुराब के सपुर्द किया, यानी वो कौन है जिसने अली बादशाह को दफन किया, वो कौन है और दफन कैसे किया। मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन ने वसीयत फरमाई जनाब हसन मुजतबा के नाम, फरमाया जब मेरा इंतकाल हो जाए गुस्ल कफन देने के बाद मुझे गजबा नामा नाका पे सवार करना और महार छोड़ देना, नाका के पीछे पीछे चलते रहना, और जब तकरीबन दो फर्जा फासला तय हो जाए इसकी महार पकड़ लेना। महार पकड़ने के बाद आपको सामने एक नकाबपोश जवान मिलेगा, उसके हाथ पे महार रख देना, उससे न कुछ पूछना है और ना ही उससे कुछ कहना है और वापस आ जाना। मौला ने फरमाया सामान बताता मेरे मौला हसन मुजतबा ने, मौला कहनात अली बादशाह का इंतकाल हो गया, सरकार ने गुस्ल कफन के बाद जनाजा पढ़ाया, जनाजा पढ़ाने के बाद नाका पे अपने बाबा अमीरुल मोमिनीन का ताबूत रखा। अली वालों जो यहाँ मौजूद होगा उसको रात ख्वाब में जन्नत की सैर हो जाएगी। मेरे मौला हसन मुजतबा आए, ये गरी है जहाँ पे मेरे मौला का मज़ार है, ये नजफ़ अशरफ, इसका नाम गरी भी है और नजफ़ अशरफ भी है, यहाँ पर आए मेरे मौला और नकाबपोश जवान मिला। मेरे मौला हसन मुजतबा ने महार उसके हाथ पे रखी, तीन कदम चले और उसके बाद मुड़ के फरमाया किफ अला मकानत, जाने वाले रुक जा, मेरा हुक्म है तू बता कौन है। उस जवान ने जवाब दिया तेरे बाबा ने तो इसे कहा नहीं, उस जवान से कुछ नहीं पूछना। मेरे मौला ने फरमाया उस वक्त इमाम वो थे, अब मैं इमाम हो के पूछता हूँ बता तू कौन है।
आली आली आली। इमाम हो के पूछता हूँ, बता तू कौन है? फायदा कशफ नकाब फायदा हो अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब। हाँ, जब नकाब पलटाई गई तो मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन अली बादशाह, जो बंदे हैरान हो के मुझे हैरत की नज़रों से देख रहे हो, हैरत दूर करने लगा हूँ, मेरे मौला ने जान के सवाल कर दिया। हसन मुज्तबा ने सवाल न किया होता तो ये बात हम तक न पहुँचती। मेरे मौला हसन मुज्तबा ने पूछा, बाबा आप खुद हैं? मेरे मौला अमीर ने मुस्करा के फरमाया, ओ मेरे बेटे हसन मुज्तबा, ये अल्लाह का कानून नहीं है, इन्नी हाज़िर अला कुल्ले जनादतिन व कैफ ला हाज़िर अला जनादति। अल्लाह ने ये कानून बनाया है, अली ने हर जनाजे पे आना है, जब हर जनाजे पे होता हूँ तो अपने जनाजे पे क्यों ना आऊं? या अली या अली, नाराई में ढिल्ला ढिल्ले से आए वनो। या अली या अली, समझ आ रही है बात की? है इरादा। हाँ, इसका एक और जुमला भी है, वो भी पूरा कर दूँ। यहाँ तुराब है, वहाँ पे किज़ाब है। फरमाते हैं अय्युकुम, ये भी बता दूँ, शायद उतना वक्त ही ना हो, वो जो साइल था, ये जो पूछ रहा है, वो आरिफ भी है लेकिन खेमे के बाहर खड़ा है, दुनिया को बता रहा है। उसका नाम है जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम, वो नबी है। वो ये जुमले कह रहे हैं, उसके बाद फरमाते हैं क्या? अय्युकुम मुग़य्यिरु तीनत शानिल किज़ाब, तुम भी वो कौन है जिसने अपने ऊपर भौंकने वाले झूठे कुत्ते की जिंस तब्दील कर दी? अभी भी आप नहीं समझे। हाँ, मैं मंजर याद कराऊं और फजाइल की अपनी बात भी समेटूं, क्योंकि मैंने कहा है बातें मैंने आपको लंबी सुना दी हैं। हाँ, जायका मैंने आपको बता दिया है, अब वक्त है जितना, मुझे उतना ही पढ़ना है। सर उठा के मेरी तरफ देखना। फरमाते हैं, नबी फरमा रहे हैं, तुम में वो कौन है जिसने अपने ऊपर हुर्राने वाले झूठे कुत्ते की जिंस को तब्दील किया? मुल्क शाम है, शहर दमिश्क है, मस्जिद उमवी है, हाँ, खानदान बनी उमैया का मिंबर है, सरकार सदर मजलिस में तशरीफ फरमा है, हाकिम शाम ने बड़े तुज़ को एहतशाम से मौला की तजलील तकरीम की, सदर मजलिस में जगा दी, और उसका एक बाजारी कुत्ता था जो खानदान बनी उमैया की हड्डियां तोड़ और चूस कर पला भी था, बड़ा भी था, उसका काम भी यही था, हमेशा शरीफों को भौंकना। उसने मेरे मौला से पूछा कि आपके बाबा के मुतल्लिक तो हमने सुन रखा है, वो बड़े फजाइल और कमालात के मालिक भी थे, मौजज़ात भी दिखाते थे, आप भी कोई मौजज़ा दिखा सकते हैं? तो मेरे मौला ने फरमाया, वल्ला है इन्नी लो शे तो ला चाल तो रिया का शामन व शामा इराकन व रजोला मरातन व मराता राजोलन। फरमाया, जाहिल बदबख्त, तू मुझे जानता है? अल्लाह की कसम, अगर मैं चाहूँ तो इराक को शाम बना दूँ, शाम को इराक बना दूँ, मर्द को औरत बना दूँ, औरत को मर्द बना दूँ। लापरवाही न करो नियाज हुसैन, अगर आपने लापरवाही इन जुमलों पर की तो फिर गुजर साहब नाराज़ हो जाएंगे। मैंने मिंबर नहीं छोड़ना। आप इस बात पे अगर वजद में नहीं आ रहे तो फिर आप सुनना क्या चाहते हैं, मुझे आप वो बताएं। हाँ, मैं आपको वो सुनाऊं। और याद रखो, इबादत उसकी है जिसके दिल में मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन की विला है। अगर मेरे मौला अमीर की विला नहीं है तो इबादत करता करता मर क्यों ना जाए, कोई सवाब नहीं होगा। आ, मैं तुझे बताऊं, एक बंदा आया हमारे छठे इमाम की खिदमत आलिया में, कहता है मौला फुलां बंदा बड़ा इबादत गुजार है। सरकार ने चेहरा इधर कर लिया, फिर उठ के आया इधर आके कहता है, मौला मैंने तो ये कहा है फुलां बंदा बड़ा इबादत गुजार है। सरकार ने चेहरा इधर कर लिया, फिर कहता है, मौला मैं तो कह रहा हूँ फुलां बंदा बड़ा इबादत गुजार है। मौला ने फरमाया, माह खुदा तेरा मुंह तोड़े, तू जानता है इबादत क्या है? मौला फरमाते हैं, मुझे कसम है ज़ात किब्रिया सिफात की जिसके कब्ज़ा इक्तदार में मेरी जिंदगी है, वो नमाजें पढ़ता पढ़ता इबादत करता करता तीली क्यों ना बन जाए, जन्नत की खुशबू से महरूम रहेगा। मौला उसकी वजह फरमाया, उसके दिल में मेरे दादा अमीर के बारे में शक रहता है। या अली या अली या अली या अली।
हाँ, उसके दिल में मेरे दादा अमीर और मोमिनीन अली बादशाह के बारे में शक रहता है। जानते हो उस गुस्ताख ने गुस्ताखी की, मौला ने कहा मैं वो हसन मुज्तबा हूँ, चाहूँ तो इराक को शाम कर दूँ, शाम को इराक बना दूँ, औरत को मर्द बना दूँ, मर्द को औरत बना दूँ। उसने कहा मैं युकदे रोजाले, मैं युकदे रोजाले, किस में ये ताकत है कि औरत को मर्द बनाए, मर्द को औरत बनाए, शाम को इराक बनाए, इराक को शाम बनाए। कायनात आलम के किसी भी मुहक्किक से पूछो, अपना हो या पराया हो, जाहिल हो या आलिम हो, वो मुफ्ती हो या मुस्तफ्ती हो, मुहद्दिस हो या रावी हो, मुज्तहिद हो या मुकल्लद हो, किसी भी किताब में ये लफ्ज नहीं मिलता। मौला ने कहा कुन इमरातन, तू औरत हो जा। उसने कहा मैं युकदे रोजालिक, किस में ये ताकत है औरत को मर्द बनाए, मर्द को औरत बनाए, शाम को इराक बनाए, इराक को शाम बनाए। अली वालों जागना। मेरे मौला ने आलम जलाल में उसकी तरफ देखा और फरमाया अमा तस्ती अतस्ताही अंतकुदी मैंने रिजाल, ओ बद किरदार औरत तुझे मर्दों में आते हुए शर्म नहीं आई। नारा न पचाओ, बड़ी दाद दे रहे हो लेकिन नारे में इस तरह नहीं करना चाहिए। फरमाया अमा तस्ताही अंतकुदी बन रिजाल, ओ मर्दों में आते हुए शर्म नहीं आई। उसने देखा औरत बन चुकी थी, उसके बाद भागी। मेरे मौला हसन मुज्तबा फरमा रहे हैं किफी अला मकाना, देख रुक जा अपनी जगह पे। ये कदम उठाती है ऐसे लगता है जमीन जंजीर बन गई है, वो बेड़ियां बन के उसके पाँव में आ गई है। ये पीछे भी देखती है पाँव उठता नहीं है, आगे भी देखती है कि शायद पाँव उठ जाए, फिर पीछे मुड़ के देखती है। मेरे मौला ने फरमाया मैंने जो चार दावे किए थे वो सुन, मैंने कहा मैं औरत को मर्द बना सकता हूँ, मर्द को औरत, शाम को इराक, इराक को शाम, तू मर्द था तुझे औरत बनाया। जागना अली वालो। फरमाते कद सैयार तो अहले के राजोलन, जो तेरे घर में तेरी जौजा थी उसको मैंने तेरा शौहर बना दिया है। अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह। मेल के सारे बंदे, जब तक सारे बंदे शामिल नहीं हो गए नारे में तो बार बार नारा लगता रहेगा, सारे बंदे मिल के नारा है हैदरी। उसके बाद फिर चंद कदम चली, मौला ने फिर आवाज देके कहा किफी रुक जा, अब शामी भी हैरान है, शामी भी हैरान है, सरगर्दान है, परेशान है, अपने मुकद्दर को रो रहे हैं, कोई डर रहा है कि शायद मेरी हालत भी यही ना बन जाए। मेरे मौला ने फरमाया मैंने तुझे कहा है कि मैंने तेरी सौजा को तेरा शोहर बना दिया है, आ मैं मुल्क तब्दील करने लगा हूँ। मेरे मौला हसन मुज्तबा ने फरमाया तू बदबख्त शाम का रहने वाला था, तेरी सौजा इराक के रहने वाली थी, अब मैंने तुझे औरत बनाया, तेरी सौजा को तेरा शोहर बनाया। जब मैंने तुम्हारी जिनसें तब्दील की, तुम्हारे मेके तब्दील हो गए, जब मेके तब्दील हो गए, मुल्क को खुद ब खुद मैंने तब्दील कर दिए। अल्लामा साहब, फिर वो दौड़ी। मेरे मौला ने फरमाया सुन के जा, अभी तो बड़ी बातें हैं। मौला फरमाते हैं सुन के जा, हुजूर वाला सुन के जा। मौला फरमाते हैं फिर पीछे भी देखती है। मेरे मौला ने फरमाया जो बंदे कहते हैं पता नहीं इल्म गैब और क्या होता है, उनसे कहने लगा हूं। मौला ने फरमाया सत्ताले दो वाला दन खुनसा, मैं हसन मुज्तबा पहले कह रहा हूं तेरे शिकम से एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो न लड़की होगा न लड़का, मुखन्नस हिजड़ा पैदा होगा। अली वालों जागना, झूम जाना। अब शामी पूछ रहे हैं ओ फरजंद अली इब्ने अबी तालिब, अगर औलाद देनी है या बेटा दे दो या बेटी, ये हिजड़ा क्यों दे रहे हो? मेरे मौला ने फरमाया मैं दुनिया को बता रहा हूं जो भी हमें भौंकता है दुनिया से बेनस्ला होके मरता है। या अली या अली या अली या अली या अली
बात तो एक और भी है किसी के साथ मरबूत, लेकिन बात बड़ी नफीस है। अगर आप कहो तो सुनाऊं, नहीं तो दो जुमले मसाहिब के। हाँ अगर हाँ लापरवाही ना हो, मौला आपकी जवानी सलामत रखे, आपने बड़े जौक और शौक से नारा लगवाया, बात बड़ी अहम है, क्योंकि ये वो बातें हैं वो उसके बाद कोई सुनाता ही नहीं है कि मौला ने उसको औरत बनाया था, उसके बाद नहीं सुनाता। और ये जो बात सुना रहा हूँ ये वाकया आपके लिए नहीं होगी। हाके में शाम बड़ा परेशान हुआ, अफसरदा भी हुआ कि मेरा बड़ा कुत्ता था भौंकने वाला, अब उसको तो मेरे मौला हसन मुजतबा ने औरत बना दिया है। तो वो अर्ज़ करता है फरजंद रसूल मेहरबानी फरमाए इसकी जिन्स फिर वापस लौटा दे। मौला ने फरमाया अगर मूसा के आसा ने नाग जो निकले थे वो वापस किए होते तो मैं भी जिन्स वापस पलटा देता। जागना जागना, इमाम मजबूर नहीं होता, इमाम के अख्तियार। देखो अली वालो, ये दोबारा कह रहा है दोबारा। और जो बंदे अरबी दानो किबला मौल साहब मार अख्तर अब्बास आजाद गुजर साहब सारे बंदे मोहम्मद रजा हाशमी साहब ये सारे साहबान मिंबर हैं, इनसे कह रहा हूँ सारा यसीरो बाब है जिसका मस्तर है सैर। जैसे सुबह की सैर नहीं कहते हो, सारा यसीरो का मतलब होता है चलना, सैर का मतलब भी यही है, सुबह की सैर सुबह के वक्त चलना, ठीक है। और इसका फेल अमर बनता है सिर, सिर इसका मतलब है तू चल। अगर औरत से कहा जाए अरबी में तो उसको कहा जाता है सीरी के तू चल, ठीक है। अब इसने कहा हाकिम शाम ने, वो बंदा मिंबर पे है जो मौला के सामने हाथ जोड़ रहा है कि मेरा बड़ा कुत्ता था भौंकने वाला उसकी जिन्स आप वापस लौटा दें। मौला ने पहले दलील दी है अगर मूसा के अजदहा ने जो सांप निकले थे उसने वापस किए होते मैं भी जिन्स पलटा देता। वो बार बार हाथ जोड़ रहा है, जागना अली वालो, पहले अरबी इबारत पढ़ने लगा हूँ, जहन में रहे बात सीरी औरत से कहा जाता है, सीरी औरत से कहा जाता है तू चल। अब मेरे मौला हसन मुजतबा ने फरमाया अगर इसके बाद तूने सिफारिश की अकूलु लका सीरी, तुझे भी सीरी कह के औरत बना दूंगा। आबाद और शाद रहो। इज्जत जो बड़ी थी तो मुसीबत ही बड़ी थी। रोने का मौसम, रोने की रुत, अय्याम अल्लाह, पांच सफर है। आपको इल्म होना चाहिए करबला में शहादत हुसैन के बाद फौज शाम ने सबसे पहले कौन सा काम किया है। इन बेगैरतों ने हुसैन की शहादत के बाद एक दूसरे को कत्ले हुसैन की मुबारक दी है और बेगैरत शुक्राने के नवाफिल पढ़ रहे थे। कहो ना खुदा लानत करे ऐसे नमाजी पे जो रूह नमाज को शहीद करने के बाद अल्लाह जाने कौन सी नमाज पढ़ रहा था। हर मजलिस में अर्ज करता हूँ शर्मा के न रोया करो, इस तरह रोया करो जिस तरह 11 मुहर्रम की रात को पर्दादारों ने बावाज़ बुलंद गिरिया किया है। ये मेरे मौला इमाम सज्जाद का फरमान है, तू झोली फैला, अज़ादार बन, खैरात मांग, मुसाफर शाम की फिर अदा देखना। इन्होंने एक दूसरे को मुबारकबाद दी है। फौज शाम ने पूछा शिमर जंग खत्म हो गई, ये हरामजादा कहता है नहीं करबला की जंग अभी बाकी है। फौज शाम कहती है तुम्हारी जंग हुसैन से नहीं थी? हाँ हुसैन से थी, हुसैन तो शहीद हो गए, अब क्यों जंग बाकी है? शिमर कहता है तुम क्यों पूछ रहे हो जंग खत्म हो गई या बाकी है? फौज शाम कहती है हम थक गए हैं। यार मैंने मसाहिब का पहाड़ जुमला कह दिया है,
फौज शाम कह रही है हम थक गए हैं, तो मैं यूं बताऊं जो 9 लाख थी वो थक गई है, जिनको शरबत और पानी और खाने मिल रहे थे वो थक गई है, जिनकी कुमा को रसद पहुंच रही थी वो थक गए हैं, जो मारने वाले थे वो थक गए हैं। इंसाफ से बताओ कितना थका होगा करबला का गरीब हुसैन, जिसने करबला के मैदान से 1-2 नहीं कम अज कम 71 लाश उठाया है, हाँ वरना 200 से भी मुतजाबिस तादाद मिलती है। रोने वालों, ये बेगैरत कहता है 2 अहम काम बाकी हैं, जब तक ये नहीं होंगे मेरी जंग खत्म नहीं होगी। फौज शाम ने पूछा बेगैरत जल्दी बता ताकि हम वो काम करें और उसके बाद आराम करें। ये कहता है एक काम मेरा है, एक काम उमर इब्ने साद का है, उसकी जंग उस वक्त खत्म होगी जब हुसैन का लाशा घोड़ों की टापों से पामाल होगा। हुसैन की पामाली पे भी आपको रोना नहीं आ रहा, मदीना है, हुसैन जात का गरीब तो नहीं था, सहने तदहीर है, बारिश नाजल हुई है, रसूल पाक खुतबा दे रहे थे, जल्दी जल्दी गए हुसैन को उठाया, हुसैन का बदन चूमना शुरू कर दिया। करबला के गरीब हुसैन पूछते हैं नाना पहले तो आप मेरे रुखसार चूमते थे, कभी कभी मेरी गर्दन चूमते थे, आज मेरा बदन क्यों चूम रहे हैं? रसूल पाक ने फरमाया हुसैन आप रो न मुझे रुला, मुझे कोई वक्त याद आ गया है। रोने वालों यही जुमला कह रहा हूं जो मोहम्मद मुस्तफा हुसैन के बदन पे बारिश बर्दाश्त नहीं करते। अल्लाह जाने दौड़ते हुए घोड़े रसूल पाक ने किस तरह बर्दाश्त किए होंगे। उसके बाद बेगैरत कहता है एक काम मेरा है। फौज शाम ने कहा तेरा कौन सा काम है? कहता है मेरी जंग उस वक्त खत्म होगी जब नेजे की अन्नी से आलिया बीबी के सर से चादर उतारूंगा। और रोने वालों बेगैरतों को क्या पता अली की बेटी कितनी बड़ी पर्दादार है, बेहया को क्या पता मलका इस्मत का क्या मकाम है। रोने वालों इस बेगैरत ने 900 घोड़े सवार अलग किए, उनको नए नाल लगाए गए, कहता है हुसैन का लाशा है और पामाल करो। रोने वालों हुर के रिश्तेदार आगे आ गए, कहते हैं अगर वारिस है तो हुसैन है, हमारा हुर बेवारिस नहीं है, हुसैन का लाशा पामाल करो, हम हुर का लाशा पामाल नहीं होने देंगे। शेमर ने ऐलान किया जिसका जी में आए लाशा ले जाए, लेकिन हुसैन का लाशा कोई ना ले जाए। अब मातम करना है तो मेरी तरफ देखना। 3 लाशें बच गए, उलमाए मकातिल का एक दस्ता कहता है खानदान बनी हाशिम के लाशें बच गए, एक कहता है 3 लाशें, सवाल करो किस किस का लाशा, जो बुजुर्ग हो एक करबला के गरीब हुसैन का लाशा, जो जवान हो एक 18 साल कड़ियल जवान अली अकबर का लाशा, और छोटी औलाद वालों एक 6 माह के सगीर अली असगर का लाशा। हुसैन की कटी हुई गर्दन से आवाज आई अली अकबर मेरे पहलू में आ जा, अली असगर मेरे सीने पे आ जा, जब तक मेरा बदन साबित रहेगा और तुम्हें पामाली से जरूर बचाऊंगा। ये मंजर टिल्ले आलिया पे आलिया बीबी देख रही थी, रो के अम्मा फिजा को बुलाया और फरमाती अम्मा फिजा अखरजुन मदीना जदना फसबर, तो इन्होंने मुझसे मदीना छुड़वाया मैंने सब्र किया। अम्मा फिजा इन्होंने हज से रोका हमने सब्र किया, इन्होंने जंगलों के सफर कराए मैंने सब्र किया। अम्मा फिजा इंसाफ कर, ये हमें करबला के जंगल में लाए हमने सब्र किया, 6 मुहर्रम को मेरे दरिया के किनारे से खेमे हटवाए गए मैंने सब्र किया, 7 को हमारा पानी बंद हुआ मैंने सब्र किया, अल्लाह तश के आवाजें आते रहे मैंने सब्र किया। अम्मा फिजा ये आशूर का दिन तुलू हुआ, हमारी मौत का बाजार गर्म हुआ मैंने सब्र किया, मेरे अली अकबर के सीने में बर्छी लगी मैंने सब्र किया, और मेरे कासे में नौशाह का लाशा पामाल हुआ मैंने सब्र किया, मेरे अली असगर के गर्दन में तीर लगा मैंने सब्र किया, मेरे अब्बास के शाने कलम हुए मैंने सब्र किया, मेरे शरीफ और मुअज्जज मेहमान मारे मैंने सब्र किया, और मेरे जवान मारे मैंने सब्र किया। अम्मा फिजा वो वक्त मुझे कयामत तक नहीं भूलेगा, कौन सा वक्त जिसने मातम करना है। बीबी फिजा से फरमा रही है, ये ज़ियारत लिखी हुई है बीबी पाक की टेले आलिया पे, उसमें ये जुमला मौजूद है। बीबी फरमाती है मैं अब्बास के अलम में हाथ डाल के कह रहा हूँ, गरीब बन के पुरसा दे झोली फैला, रसूल का फरमा
जवान है। जो बंदा हुसैन के मसाए में फकत इतना रो पड़े कि उसके आंसू से मच्छर का पर भीग जाए, मैं मोहम्मद उसकी जन्नत का जामिन हूँ। बीबी फरमाती है वो वक्त मुझे कयामत तक नहीं भूलेगा। कौन सा वक्त? अल्लज़ी रक़ब शिमर वला सदर ही, जब शिमर बेगैरत हुसैन के सीने पे सवार था। इस लानती का एक हाथ हुसैन की जुल्फों में था, एक कुंडे खंजर में था, ये जरबे मार रहा था और मैं कुरान उठा के वास्ते दे रही थी और शेमर मेरा एक ही बच गया है, अम्मा जहरा की निशानी बच गया है, इसे न मार। बीबी फरमाती है शेमर ने मेरी कोई न मानी, उस वक्त भी मैंने बद्दुआ नहीं की। अब हुसैन का लाशा पामाल हो रहा है, मैं चादर हटा के बद्दुआ करती हूँ और चादर का नाम आया। बीबी फिजा ने हाथ जोड़ लिए, अली की बेटी कैनात गर्क हो जाएगी, बद्दुआ न करना। बीबी फरमाती है फिर जल्दी बता हुसैन का लाशा कैसे बचाऊं। बीबी फिजा ने रो के कहा, ओ अबुल हारिस शेर हुसैन के साथ आया था जो जंगल का बादशाह है। हुसैन ने फरमाया था अबुल हारिस करबला का जंगल न छोड़ना, वो शेर मौजूद है, मैं उसको बुलाती हूँ। अली की बेटी फरमा रही जल्दी बुलाओ, खत्म हो गई मजलिस। और रोने वालों बीबी फिजा टीले पे आई, सर से चादर हटाई, रो के कहती है अबुल हारिस जल्दी आ, आलिया गरीब हो रही है। आफरीन आफरीन यार, लापरवाही न कर, एक मिनट से भी पहले खत्म करने लगा हूँ। रो के कहती है बीबी पाक गरीब हो रही है, अली की बेटी उजड़ गई है, जल्दी आ, हुसैन का लाशा पामाल हो रहा है। जंगल से एक शेर नमूदार हुआ, आलिया बीबी के खेमे के दरवाजे पे आया, अपनी पेशानी जमीन पे मार के कहता है पहले अब्बास का पुरसा दूं या अकबर की जवानी का, पहले करबला के सगीर का मातम करूँ या शब्बीर का। बहुत रोई अली की आलिया बेटी, बहुत रोया शेर। बीबी फरमाती है जल्दी कर, घोड़े दौड़ने के लिए आमादा है, हुसैन की लाश का पहरा दे। और जंगल का शेर आया चिटियल मैदान में, रोने वालों हुसैन के लाशे के कदमों की तरफ आया, अपनी पेशानी जमीन पे मारी और रो के कहता है मेरे मौला हुसैन, अली अकबर को बर्छी के लिए पाला था, लापरवाही करने वालों अली अकबर का नाम आया। हुसैन का लाशा कई गज बुलंद हो गया, हुसैन का लाशा तड़पना शुरू हो गया, कटी हुई गर्दन से आवाज आई अबुल हारिस ताने न दे, अगर अली अकबर न देता तो नाना का दीन न बचता। ओ सैया अल्लाह मुल्ला दीन अल्लाह मौज मैं जान दे मैं 15 मिनट मौला पे जा।